फ्रेंड्स, मेरे पास 1005 प्रिंटर आया था, डेड कंडीशन में आया था और डेड कंडीशन में जो हमने डायग्नोस किया तो डेड कंडीशन जो था इस फ्यूजन यूनिट से था और इसका जो प्रेशर रोलर था खराब था। हमने रिप्लेस किया। अभी जब हमने दोबारा चेक किया तो ऑन तो हुआ प्रिंटर, लेकिन एक काफ़ी हैवी साउंड है इसके अंदर। जैसे ही प्रिंटर को ऑन किया अब देख रहे हैं यहाँ से काफ़ी तेज़ी से साउंड आ रही है और ये जो साउंड आ रही है तो साउंड अधिकतर जो होती हैं साउंड गियर साइड से आती हैं या गियर साइड से आती हैं। यहाँ पे जो साउंड आ रही है लेजर यूनिट से आ रही है। यहाँ पे जब मोटर आपकी रन कर रही है तो ये मोटर से जो साउंड आ रही है, अब हमने इसको डायग्नोस किया है तो अब हम आपको एक बार दिखा देते हैं इसे। लेजर यूनिट है उसको ओपन करके और जो साउंड आ रही है यहाँ पे इस मोटर की वजह से आ रही है। हमने इसको ओपन किया, ग्रीसिंग वगैरह की है, लेकिन इसकी जो प्रॉब्लम है इसको रिप्लेस करने के बाद ही जाएगी। फाइनली हमको इसे रिप्लेस करना होगा। फिर भी आप डायग्नोस करके आप इसको, अगर कभी इस तरह की साउंड आपके भी प्रिंटर से आए और 1000 मॉडल 1005 है तो आप इसी को ही रिप्लेस करेंगे। हमने यहाँ पे जो लेजर का है सप्लाई रिमूव कर लिया है। दोबारा से हम लोग ऑन करके देखेंगे, देख रहे होंगे अभी आपका प्रिंटर चलने लगा और इसका हमने पावर रिमूव किया है जिसकी वजह से हमें साउंड भी सुनाई नहीं दी। तो कम्प्लीटली मोटर रिप्लेस करने के बाद प्रिंटर से हो जाएगा।